आज हम बिल्ड करने वाले एक गेमिंग पीसी। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग टेबल, अरे भाई इस तो मैंने टेबल लेना भूल गया था। फिर टेबल और कुर्सी लेते हैं और फिर ये सब सामान लेते हैं। फिर ये सब आ जाता है गाइस, ये सब आ गया। अब ये लेते हैं टेबल और कुर्सी। उसके बाद एक कस्टमर था, उसको देखकर भाई मॉनिटर आ गया अपना, मॉनिटर को फिक्स कर देते हैं पहले। उसके बाद आता है अपना प्यारा सा माउस को भी रख देते और फिर लेंगे कीबोर्ड। भाई कीबोर्ड आ जा, देखो भाई गेमिंग कीबोर्ड है। गेमिंग कीबोर्ड के बाद मैं देखता हूँ, अरे मैंने तो CPU मंगाया ही नहीं था। उतने में हेडफोन निकाल के रख देता हूँ। फिर CPU मंगाता हूँ, वो भी हाई एंड क्वालिटी का। उसके बाद भाई CPU निकालता हूँ, CPU वहाँ पर रख देता हूँ। उसके अंदर मस्त से चिपसेट डालता हूँ, वो भी क्योंकि सब GTA वगैरह खेल